अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं टुडे न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान बुरहान बोला। नाज़रीन, आपको लिए चलते हैं सक्खर मंगरोट में। सक्खर मंगरोट के हालात से आगाह करते हैं आपको। सैलाब की वजह से बहुत से गरीब लोग बेघर हो गए और बहुत से लोगों का माल मवेशी पानी में सैलाब के साथ बह गया। बहुत ही ज़्यादा गरीब लोगों का नुकसान हुआ है। आप देख सकते हैं पुलिस की गाड़ियां सिर्फ राउंड लगा के वापस जाते हुए, गरीब लोग अमदाद के मुंतज़िर। सकमद रोड में गरीब लोगों का बहुत ज़्यादा नुकसान। कुछ गरीब लोगों के घर सैलाब में बह गए और सारा सामान भी सैलाब में बह गया। बहुत ही ज़्यादा अफसोसनाक खबर से आपको आगाह करते चलें। सक्कर मंगरोट में लोगों का बहुत ज़्यादा नुकसान। बहुत से